हेलो गाइस, मेरा नाम है गौरव। आप देख रहे हैं एस जी ने कर हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे कि इस लाइट को कैसे हम रिपेयर करते हैं। ये लाइट पूरा तरीके से खराब है। इस लाइट को इस लाइट में बदल देंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहले इसके आगे के इस कैप को उतार देंगे स्क्रू ड्राइवर से बहुत आसानी से। और इसके अंदर एक लाइट है, ये लाइट खराब है, इसको भी निकाल देंगे। ये लाइट एकदम फिट बैठता है। अब देखो कि ये बहुत अच्छा तरीके से फिट बैठता है। इसको निकाल के हम एक हीट सिंक लगाएंगे, लेकिन उसके पहले इसको इसके ऊपर कस देंगे सही तरीके से। कर देंगे बहुत ही अच्छे तरीके से, इसकी बार बार हिला लेंगे। टाइट हो चुका है ये। अब इसका कनेक्शन करेंगे एक वायर से, एसी केबल ये रहा। बहुत अच्छी क्वालिटी का केबल है ये। इसका दो हिस्सा है। एक हिस्सा हम इधर पे फिट करेंगे इसके आगे से, और इसके दोनों सोल्डिंग कर देंगे। दोनों को सोल्डिंग कर दिया है हमने बहुत ही अच्छे तरीके से। ये देखो हम सोल्डिंग कर दिया है बहुत ही अच्छे तरीके से। उसके बाद इसके अंदर फिट करेंगे, लेकिन उसके पहले इसके ऊपर भी ग्लू लगाएंगे जिससे कि ये बार बार हिले नहीं। ग्लू लगा दिया है। उसके बाद हम इसको फिट करेंगे। फिट कर दिया है और इसको 1 मिनट के लिए रख देंगे। ये रख दिया है और ये पूरा सा तैयार है। इसके ऊपर के एक कैप था जो कि एक कैप, इसको हम लगा देंगे इसके अंदर। और उसके बाद इसको टेस्टिंग करेंगे। अगर आप हमारे चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब करना और साथ ही साथ घंटी पर ऑप्शन पर क्लिक करने के लिए मत भूलना, क्योंकि हमारे चैनल में ऐसा वीडियो आती रहेगी और आपको मिलती रहेगी हमेशा।